रेगिस्तान की निर्दयी धूप के नीचे एक हारा हुआ राजा और उसकी सेना अंतहीन रेत से गुजरती है। उनकी थकावट स्पष्ट है। क्षितिज पर चमकता मृगतृष्णा उनकी प्यास का मजाक उड़ाता है। निराशा के सामने एक क्रूर भ्रम। सैनिक एक एक करके क्रूर गर्मी के आगे झुक जाते हैं। उनके शरीर निर्दयी टीलों पर गिर जाते हैं। प्रत्येक गिरे हुए सैनिक राजा के अनुभवी चेहरे पर चिंता और पछतावे को और गहरा कर देता है। रेगिस्तान की विशालता राजा के एकाकीपन को दर्शाती है, क्योंकि वह अपनी सेना का विनाश देखता है। उनकी धीमी गति सहनशीलता का प्रमाण है। हर कदम रेगिस्तान की ताकत के खिलाफ एक संघर्ष है। अंतहीन तारों से भरे आकाश के नीचे रेगिस्तान भूली हुई लड़ाइयों और टूटे हुए सपनों की कहानियां फुसफुसाता है। अकेला राजा घुटने टेकता है। अपने गिरे हुए सैनिकों के मौन रूपों के बीच एक अकेला व्यक्ति लाल रंग रेत को दागदार करता है, जो महत्वाकांक्षा और युद्ध की क्रूर लागत का एक स्पष्ट प्रमाण है। उसकी आवाज निराशा से कांपती है। एक गुहार विशाल शून्यता में गूंजती है। नरक के देवता, मैं तुमसे विनती करता हूं। राजा चिल्लाता है, उसके शब्द शांति को चीरते हुए। मैं अपनी आत्मा अर्पित करता हूं, यदि मुझे जीने दिया जाए। वह मोलभाव करता है। उसका भाग्य अधर में लटका हुआ है। कड़ी धूप में एक अकेला बिच्छू रेत से रेंगता है, अशांत शांति के साथ। राजा बिच्छू को पकड़ता है। उसे पूरा निगल जाता है। बंजर भूमि पर दरारें मकड़ी के जाले की तरह फैल जाती हैं, जो बदलाव का एक मौन वादा है। जीवन जीवंत पौधों के रूप में फूट पड़ता है, जो रेगिस्तान के कठोर नियम की अवहेलना करते हैं। हरियाली बढ़ती है। बंजर परिदृश्य को एक फलते फूलते नखलिस्तान में बदल देती है। राजा की भयावह सेना दुश्मन के राज्य पर धावा बोलती है, अंधकार की लहर प्रकाश के खिलाफ। दुश्मन का राज्य ढह जाता है, क्योंकि राजा की सेनाएं उनके बचाव को पछाड़ देती हैं। बदला राजा पर छा जाता है, क्योंकि दुश्मन गिर जाता है। उसकी जीत राज्य के पतन में गूंजती है। राजा का चेहरा खुशी से चमक उठता है। एक अशुभ प्रकाश उसकी जीत को उजागर करता है। विजयी सेना की रात के आकाश के नीचे उत्सव को रोशन करते हुए युद्ध के मैदान में अलाव जल रहे हैं। राजा ढालों और तलवारों पर सिंहासन पर बैठा है, जश्न मना रहे सैनिकों के बीच विजय का प्रतीक। उसकी आंखें बंद हो जाती हैं, क्योंकि एक अदृश्य शक्ति उसकी आत्मा को नीचे खींचती है। एक मूक चीख संक्षेप में उसके चेहरे को विकृत कर देती है, एक कठपुतली की तरह जो अपने धागों से कटी हुई है। राजा का शरीर ढीला पड़ जाता है, बेजान, अपने मुश्किल से जीते गए सिंहासन पर।